राघव हर गर्मियों की छुट्टियों में अपने दादा के गांव आता था। दादा किसान थे और रोज सुबह उसे साथ में खेत ले जाते। राघव शहर का लड़का था। उसे मिट्टी में खेलना अच्छा तो लगता था, पर समझ नहीं आता था कि दादा इतनी मेहनत क्यों करते हैं। एक दिन खेत में अचानक तेज बारिश शुरू हुई। राघव डरकर रोने लगा, पर दादा हंसते हुए बोले, घबराता नहीं बेटा, ये बारिश हमारा दुश्मन नहीं, दोस्त है। बारिश रुकने के बाद उन्होंने राघव को छोटे छोटे पौधे दिखाए जो मिट्टी से बाहर आने लगे थे। दादा बोले, बीज जमीन में दफन होकर भी हार नहीं मानता। थोड़ा वक्त, धूप और बारिश मिलने पर जिंदगी बन जाता है। राघव चुपचाप सुनता रहा। उस दिन उसे पहली बार समझ आया, मेहनत का फल सिर्फ अनाज नहीं होता, कहीं मत भी होती है। छुट्टियों के अंत में जब वह शहर लौटा तो दादा की बात याद करते हुए बोला, मैं भी बीज की तरह मेहनत करूंगा, चाहे हालात कैसे भी हों।